वेलकम दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आशा करते हैं बहुत अच्छे हो, भगवान सबको खुश रखे। देख सकते हैं हमारे पास इस तरीके की 4440 डेक आई हुई है रिपेयरिंग होने के लिए। तो हम इसको रिपेयरिंग करेंगे, वो आपको बताएंगे कि ये समस्या कहां से आती है और आपको किस तरीके से सॉल्व करना है। इसमें एक साइड से स्पीकर में आवाज़ आ रही है और दूसरी साइड स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही है। चलो हम पहले जोन में आ रही उसमें चेक करके दिखाते हैं। देख सकते हो इसमें आवाज़ आ रही है, लेकिन इस वाले कनेक्टर में आवाज़ नहीं आ रही है, भौक भौक की आवाज़ आ रही है। तो हम इसको सॉल्व करेंगे। ये समस्या कहाँ से आती है, डायोड की वजह से आती है कि कैपेसिटर की वजह से आती है। हम आपको पूरी स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि आपको क्या चेक करना पड़ता है पहले स्टेप में, जैसे स्पीकर में आवाज़ ना आए। तो चलो हम इसको जल्दी से खोल लेते हैं, फिर हम आपको बताते हैं। इसमें से इतना सारा धुआं निकला कि कस्टमर का भी दिमाग ख़राब हो गया है कि इतना सारा धुआं कहाँ से निकला है, कि ये एलीमीटर ख़राब हो गया है कि आरसी ख़राब हो गई है। चलो हम इसको जल्दी से खोलते हैं, फिर हम आपको दिखाते हैं कि ऐसी समस्या कहाँ से आती है। जैसे पहले इस स्पीकर में आवाज़ आ रही है तो इसका मतलब एलीमीटर तो ख़राब नहीं है, इसकी आरसी ही ख़राब है। देख सकते हो इसकी ये वाली आरसी ख़राब हो गई है। देख सकते हो ये वाली आरसी बहुत तेज़ गर्म भी हो रही हो। जहाँ पर इसकी आरसी लगी है तो वहाँ पर इसकी बॉडी भी जल गई है, इतनी तेज़ इसमें लाइट आ गई है। अब नहीं ये पता हो कि इसकी आरसी ख़राब क्यों हो गई है। चलो हम इसके जल्दी से नट बोल्ट खोल लेते हैं, फिर हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से इसकी आरसी बदल देनी है। देख सकते हो। चलो हम पहले इस पर पेस्ट रख के आपको दिखाते हैं कितनी तेज़ इसमें गर्म हो रही है। पूरी आरसी इसकी ख़राब हो गई। हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि किस तरीके से इसकी आरसी डालनी है। इसकी आरसी एक सही है और एक आरसी इसकी ख़राब हो गई है। चलो हम आपको दिखाते हैं। ये वाली आरसी सही हो, ये वाली आरसी ख़राब हो गई है। जो पर मैंने पेस्ट रखा, देख सकते हो यहाँ पर कितना काला पड़ गया है जहाँ पर आरसी के कनेक्टर लगे हैं। चलो हमें इसमें 220 वोल्ट लगा के आपको दिखाते हैं। देख सकते हो कितनी जल्दी ये गर्म हो जा रहा है और ये वाली आरसी गर्म नहीं होती है। जो भी स्पीकर बज रहा है वो वाली आरसी गर्म नहीं होती है। देख सकते इसकी जहाँ पर आरसी लगी वहाँ की इसने बॉडी भी बार दी है। देख सकते हो, आप देख सकते हो। चलो हम पीछे की तरफ से आपको दिखाते हैं। वो आपको इसमें कौन सी आरसी लगानी है हम आपको बताएंगे और निकालना भी आपको बताएंगे। और जो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने में हम आपसे कोई पैसा चार्ज नहीं लेते हैं। चलो इसकी आरसी निकालने के लिए आपको सीधी सी बात है कि आरसी जल गई है तो आपको पहले स्टेप, जैसे स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही है तो पहले आपको डोरी देखना पड़ता है। डोरी देखने के बाद आपको सीधे आरसी चेंज कर देनी है। जॉन कनेक्टर पर नहीं आ रही है आवाज़ तो 100% ये ओके हो जाएगी। चलो इसके लिए हमने ब्रश की मदद से भी इसकी आरसी निकाल सकते हैं। और आपके पास ब्रश ना हो तो आप इस तरीके से तोड़ के भी निकाल सकते हो। चलो हम इसको तोड़ेंगे नहीं, हम अपने तरीके से निकाल लेते हैं। आपको थोड़ा सा पेस्ट लगाना है, पेस्ट लगाना और सोल्डिंग लगाना है और अपनी तरफ को खींचते रहना तो 100% निकल जाएगी। ना तो इसके पेरेंट भी नहीं टूटेंगे। देख सकते हो हमने कितने आसान तरीके से इसकी आरसी निकाल दी है। देख सकते हो इसकी आरसी ही ख़राब हो गई। देख सकते हो इसकी आरसी फट गई है। देख सकते हो इसकी आरसी पूरी तरीके से फट गई है। चलो अब हम इसके होलों को सभी क्लीन कर लेते हैं, फिर हम इसमें दूसरी आरसी डालेंगे। चलो हम आपको थोड़ा सा पेस्ट लगा लेते हैं, फिर इसके सभी होलों को क्लीन कर लेते हैं ताकि हम दूसरी आरसी डालें और वो आरसी जल्दी से डल जाए। इसलिए हम इसके जल्दी से होलों को क्लीन कर लेते हैं। होल क्लीन करने के लिए आपको थोड़ा सा पेस्ट लगाना पड़ेगा और पेस्ट लगाने के बाद आप दातुन वाला ब्रश से साफ कर सकते हो तो उससे बिल्कुल सभी क्लीन हो जाएंगे इसके होल। चलो हम आपको जल्दी से इसके होलों को क्लीन हमने कर लिया है। चलो हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से करना है। देख सकते हो सभी इसके होल क्लीन हो गए हैं। इसके बाद आपको इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान पर चले जाना है और आपको कहना है कि 4440 डेक की आरसी दे दो, तो आपको इस तरीके से एक आरसी दे देगा। ये आरसी 70 रुपया से 80 के बीच में आराम से मिल जाएगी।
तो हम इसको जल्दी से डाल लेते, फिर हम आपको दिखाते हैं। और आपको डालना किस तरीके से, आप उल्टी डाल देंगे तो 1 सेकंड भी नहीं लगेगा, वो ख़राब हो जाएगा। या ऐसी देख सकते हो इसकी पीसीबी कितनी बुरी तरीके से ख़राब हो गई है। आपको जैसे सिल्वर वाला पट्टी आपको ऊपर की तरफ रखना है, तो ये उल्टी भी नहीं डलेगी। और आपको पहले आप फ़ोटो खींच लें कि आपने किस तरीके से इसकी आसी निकाली। तो देख सकते हैं इस तरीके से आपको सिल्वर ऊपर रखना है। चलो हम इसके अच्छे बिठाने के लिए इसके पहले स्क्रू की मदद से इसको बिठा लेते हैं, फिर हम इसकी सोल्डिंग करेंगे। और आप इसमें हीट कंपाउंड लगाना मत भूलना, नहीं तो इसकी आसी जल्दी से ख़राब होने के चांस हो जाते हैं। तो हम इसमें हीट कंपाउंड भी लगाएंगे और इसको हम चेक करके भी आपको दिखाएंगे। चलो हम इसको जल्दी से कस लेते, फिर हम आपको दिखाते हैं। चलो इसमें हमको हीट कंपाउंड भी लगाना है, तो हम इसको जल्दी से लगा लेते, फिर हम आपको दिखाते हैं। चलो हम स्क्रू को जल्दी से निकाल लेते, पहले इसमें हीट कंपाउंड लगाना है। देख सकते हो इसमें हमने थोड़ा सा हीट कंपाउंड लगा दिया है। जो हमने आसी डाली है उसमें भी हीट कंपाउंड लगा दिया और पुराने वाले में भी हीट कंपाउंड लगा दिया है, ताकि हमको कस्टमर की शिकायत ना मिले। इसलिए हमने अपनी आसी में भी हीट कंपाउंड लगा दिया है और दूसरे भी के में भी लगा दिया है। चलो हम पहले इसके बॉडी को कस लेते, फिर इसके बाद आपको सोल्डिंग करनी है। चलो हम इसके सोल्डिंग जल्दी से कर लेते। पहले इसमें आपको थोड़ा सा पेस्ट लगाना है, ताकि अच्छी तरीके से सोल्डिंग हो जाए। चलो हमने इसको पेस्ट लगाया, इसके बाद आपको 25 से 35 वाट के आयरन से इसकी सोल्डिंग कर देनी है। और जब आप इसकी सोल्डिंग करो तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, इसकी एक दूसरे के साथ लेग ना अटैच रहे। अटैच इसकी लेग रहेंगी तो 44 आसी जल्दी से ख़राब हो जाएगी, लगाते ही ख़राब हो जाएगी। इसकी वजह से आपका भी नुकसान हो सकता है। चलो हमने इसको स्क्रू की मदद से अच्छी तरीके से साफ़ करके और ब्रश की मदद से भी हमने इसको साफ़ कर दिया है। और आप पिटोरे की मदद से भी साफ़ कर सकते हो इसको, ताकि किसी को पता भी नहीं चले कि इसकी आसी चेंज हो गई है। चलो हमने इसके अच्छी तरीके से जो पेरेंट हथे उसको हमने अच्छी तरीके से साफ़ कर लिए हैं, ताकि एक दूसरे के साथ ना अटैच रहे। चलो हमने इसको अच्छी तरीके से बिठा लेते हैं। अब हम इसमें स्पीकर की तार लगाते हैं, फिर आपको दिखाते हैं किस तरीके से इसमें आवाज़ आ रही है। इस 44 डेक में कुछ नहीं होता है ख़राब, जैसे आवाज़ नहीं आ रही है तो इसका सीधी सी बात है कि आसी ख़राब हो गई है। जैसे एक आसी पर आवाज़ आ रही है और दूसरी आसी पर आवाज़ नहीं आ रही है, तो इसकी सीधी सी बात है कि इसकी आसी ख़राब है। तो आप इसमें नई आसी लगा देंगे तो 100% इसमें आवाज़ आनी स्टार्ट हो जाएगी। चलो हम इसमें जो हम पुरानी वाली आसी है इसको पहले चेक कर लेते हैं कि आवाज़ आ रही है कि नहीं। चलो हम इसको जल्दी से कनेक्टर लगा लेते हैं। और जो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने में हम आपसे कोई पैसा चार्ज नहीं लेते हैं, हम आपको बिल्कुल फ्री में नॉलेज देते हैं, ताकि आप लोगों को फ्री में सीख जाओ। चलो हमने इसका कनेक्टर लगा दिया है पुरानी वाली आसी को। देख सकते हैं इसमें आवाज़ आनी स्टार्ट हो गई है। इसके बाद हम जो ना हमने आवाज़ नहीं आ रही थी पहले, जो में आवाज़ नहीं आ रही थी, अब हम उसमें देखेंगे कि आवाज़ आ रही है कि नहीं। चलो हम इसका जल्दी से अच्छी तरीके से कनेक्टर लगा लेते हैं। इसका कनेक्टर टूटा है इसलिए आवाज़ इसमें खिंचा रही है। चलो हमने इसका कनेक्टर अच्छी तरीके से लगा लिया है। देख सकते हैं इसमें आवाज़ आनी स्टार्ट हो गई है। इसकी सीधी सी बात है कि इसकी आसी ही ख़राब हो गई थी, तो इसमें आवाज़ आनी बंद हो गई थी और आसी से ही निकला था इसमें धुआं। और कस्टमर का भी दिमाग ख़राब हो गया था कि इसमें क्या हो गया है। लाइक करें और शेयर करें।